आपको भी रह रह कर खांसी उठती है, खांसी है बट बलगम वाली खांसी नहीं है, सूखी खांसी है, तो इसको आप घर पर रहकर ही एक्यूप्रेशर के माध्यम से ठीक कर सकते हैं। इसको करना क्या है कि इस तरीके से मेथी स्टिक लेनी है और जो हमारी स्मॉल फिंगर है, दोनों स्मॉल फिंगर के ये बीच वाला जॉइंट पे है, इस पे आपने मेथी स्टिक लगा देनी है। इस तरीके से दोनों हाथों में मेथी स्टिक लगाइए, आप देखेंगे कि आपकी खांसी में 2 दिन में ही फर्क पड़ जाएगा। सूखी खांसी के लिए ये बहुत अच्छे पॉइंट्स हैं।